हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आशा करता हूँ कि आप लोग स्वस्थ और मस्त हैं। वैसे मैं अपनी बताऊँ तो भाई मैं तो मस्त नहीं हूँ, क्योंकि लाइफ, बारिश और ये गाड़ी कुछ दिन से मेरा बिल्कुल भी साथ नहीं दे रही है। अब बाइक की बताऊँ तो बाइक मेरी एकदम प्रॉपर थी। मैं चला के इसे मस्त पार्क करके रखा हुआ था, और जब सैटरडे को मुझे कुछ काम था तो उसके लिए मैंने बाइक निकाला, और पता नहीं बाइक में से कुछ अजीब सी आवाज़ आ रही थी, जैसे कि कोई टायर जब रोल कर रहा है तो वो किसी फाइबर पार्ट पे या कुछ मेटल पार्ट पे अटक रहा है, और बहुत ही बेहुदा और बकवास सी आवाज़ आ रही थी। मतलब वो आवाज़ जैसे कोई चीज़ किसी चीज़ को घसता है, वैसा कुछ आवाज़ आ रहा था, और बाइक चलाने काफ़ी डर लग रहा था। तो फिर उस दिन तो मेरा काम हुआ नहीं, तो मैं सोचा अब छोड़ो उसको, डायरेक्ट सर्विस सेंटर में दिखाना पड़ेगा। हाँ भाई, जा जा। कल का दिन तो यार बहुत ही वेस्ट था, तो अभी आज है मंडे। चलो देखते हैं, बाइक दिखाते हैं सर्विस सेंटर में, क्या बोलता है अभी वो बंदा, चेक करते हैं। ओके, सो पहुंच गए हम फाइनली सर्विस सेंटर। बारी पहले प्रॉब्लम दिखा देता हूँ। इब्राहिम भाई, इसके अंदर कुछ ऐसा प्रॉब्लम आ गया है जो पता नहीं चल रहा है, और मुझे लग रहा है वो चेन से है, क्योंकि गाड़ी ना कभी कभी इतना भयानक आवाज़ कर रहा है, मतलब एकदम खिड़खिड़ जैसे कुछ घस रहा है कहीं पे, और कभी कभी कुछ भी नहीं कर रहा है। बेरिंग है? अरे वाह। अच्छा, ये हिल रहा है क्या? ओहो हो। कभी कभी आवाज आता, कभी नहीं। हाँ, हो जाएगा। देखा अपने इब्राहिम भाई, इनसे ही गाड़ी में हमेशा अपना सब रिपेयर कराता हूँ। मतलब जब से मैंने बाइक लिया है सारा काम यही करते हैं। मतलब इनको जब भी बाइक दिखाता ना, ये प्रॉब्लम पूरा बता देते हैं। ये ज़्यादा स्टडी देगा, एकदम पावरफुल देगा। मोबाइल गिरता नहीं इसमें? भाई अब तक तो नहीं गिरा। नहीं गिरा। वो इंटरकॉम है ना कंप्लीटली? हाँ, कितने का, कौन सा वाला दिखाएगा घुमा के? V6 है। तो पूरा स्टिक कर दिया है क्या, मतलब जबरदस्त? नहीं नहीं, ये क्या लॉक है उसके अंदर। तो लॉक है क्या? हाँ, ठीक है। मैं सोचा था SMK का लूँ, ये वाला मिलता है ना, SMK का उनका छोटा सा मिलता है एक मस्त एकदम। SMK का? मेरा हेलमेट भी नहीं नहीं नहीं, वो हेलमेट के अंदर इंटरनल आता है ना, हाँ। वो सक्सेसफुल नहीं है। सक्सेसफुल नहीं है क्या? नहीं नहीं, क्या बात कर रहा है, तो डरा दिया मेरे को भाई। सही में नहीं है। इंटरकॉम ही बेस्ट है ये सब। वो तो ब्लूटूथ होता है, इंटरकॉम नहीं होता वो। मोबाइल से कनेक्ट है। हाँ, वो ब्लूटूथ है सिर्फ। ठीक है, तो चेक कर रहे हो? है ना? चलो यार, शायद से सस्ते में काम निपट जाएगा। बेरिंग गया है, सुन के बहुत खुशी हुई। मैं कल पूरा टायर हिला के चेक किया, सब चेक किया, लेकिन ये नहीं चेक किया। हाँ यार, हिल रहा है ये पूरा। चलो मिलते हैं काम होने के बाद। हाँ, सो गाइस फाइनली बाइक का काम हो चुका है, और ज़्यादा खर्चा नहीं आया, 400 में काम हो गया। मुझे ऐसा लगा था कि यार मतलब 3,500-4 हज़ार रुपये के फटके पड़ेंगे, चेन पॉकेट चला गया है, लेकिन यार अब लग रहा है ज़िंदगी भी साथ दे रही है, और बाइक भी। और ये मोबाइल होल्डर का भी मैंने काम करा लिया। एक्चुअली ये मैंने डायरेक्ट पहले बैटरी पे दे दिया था, तो अभी मैंने इग्निशन पे दे दिया है, तो जब मैं बाइक ऑन करूँगा तभी ये ऑन होगा। तो अभी मैंने अपने एक फ्रेंड को बुला लिया है, और वो काफ़ी दिन से मुझे बोल रहा था कि भाई बारबेक्यू नेशन जाते हैं, क्योंकि लॉकडाउन के बाद से कुछ इतना मज़ा नहीं आया बाहर खाने पीने का। तो मतलब जो पूरी कसर है ना, वो एक ही बार में आज ख़त्म कर देते हैं। और बहुत दिन से बोल रहा था वो, तो मैंने बोला भाई आज छुट्टी भी है, चलो देखते हैं। तो अभी जा रहे हैं हम थाने में कोरम मॉल है, वहाँ पे बारबेक्यू नेशन है। तो चलो अभी मिलते हैं आप लोगों को डायरेक्ट वहीं।
मस्त आवाज़ आ रहा है। ओके, तो पहुंच गए हैं हम लोग मॉल के अंदर और आई थिंक मॉल में पार्किंग फ्री है। ओके गाइस, सो बारबेक्यू नेशन हम पहुंच चुके हैं और मैंने टेबल बुक कर लिया है। जो मेरा स्लॉट है वो 7 बजे का है। तो गाइस मैं आप लोगों को इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अगर आप बुक करना चाहते हो तो ज़ोमेटो के ऐप पे बुकिंग ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। और कस्टमर केयर पे भी मैंने बात करके पता किया तो वो लोग भी बोल रहे थे कि सर आपको 1-2 दिन एडवांस में बोलना पड़ेगा। और ऐसा मैं काफ़ी टाइम से ट्राई कर रहा था, मतलब लास्ट वीकेंड भी मैं सोचा था कि प्लान करते हैं, लेकिन लास्ट वीकेंड भी टेबल्स अवेलेबल नहीं थे तो हमने प्लान ड्रॉप कर दिया। और ये टाइम भी जब मैं इस वीकेंड पे भी मैं आया देखने के लिए, ये वीकेंड नहीं एक्चुअली वीकडे है, तो मैं ट्राई कर रहा था बुक करने के लिए, तो वहाँ पे भी मुझे स्लॉट नॉट अवेलेबल ऐसे ही दिखा रहा था। तो फिर मैंने चांस लिया, मैं बोला अब उधर ही जाते डायरेक्ट देखते कि टेबल मिलता है कि नहीं। तो यहाँ पे आया मैं डायरेक्ट और इनसे बात किया, 2 लोगों के लिए टेबल चाहिए और मिल गया। कोई भी ऐसी कुछ परेशानी नहीं हुई मुझे। तो अगर आप लोगों को ऐसा कुछ इशू आ रहा है कि आप टेबल नहीं बुक कर पा रहे और कस्टमर केयर में बात कर रहे तो आपको मना कर रहा है, तो गाइस मैं 100% तो नहीं बोलूँगा, लेकिन हाँ आप यहाँ पर आके चांस ले सकते हैं। तो बस इतना ही बताना था। अभी अंदर जाते हैं और देखते हैं क्या है खाने के लिए। ओके गाइस, तो मामला शुरू है। इधर आके पैसा वसूल करना है तो फिश और प्रॉन्स ही खाओ। बिरयानी है, क्या लिखा नहीं है यहाँ पर? ओ, नाम नहीं लिखा है यार, पता नहीं क्या है। पनीर का है, वेज है ये नूडल्स चाइनीज़ है। चिकन की कोई ग्रेवी है, छोड़। मेन कोर्स तो खाना नहीं है। ओके, सो डेजर्ट में है ये सब। सो ये है मेरा प्लेट, खा के बताता हूँ कैसा है। ओके गाइस, सो मोमेंट ऑफ ट्रूथ। पैसे तो मैंने अपने पूरे वसूल कर लिए, दबा के प्रॉन्स और फिश ही खाया मैंने। लेकिन अगर सच बोलूँ तो मुझे इतना मज़ा नहीं आया। इससे पहले भी मैं 2 बार आके गया हूँ, ये वाले ब्रांच में नहीं आया हूँ, किसी और ब्रांच में गया हूँ। लेकिन पहले वाला फील नहीं था। अब वो मुझे पता नहीं कि वो लॉकडाउन की वजह से है या क्या था, बट ठीक है, काफ़ी मज़ा आया। एक्सपीरियंस भी काफ़ी अच्छा था। लॉकडाउन के बाद दबा कर खाने मिला है, वो भी ये सब अच्छे से। तो गाइज़ अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो गाइज़ वीडियो को लाइक करें और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं ऐसी किसी और वीडियो में। पीस।